दोस्तों, मैं आप लोगों के बीच सुभाष कुमार गोविंदा आप लोग को सर्दी छुड़ाने के लिए, खांसी छुड़ाने के लिए एक ज़बरदस्त ट्रिक लाया हूँ। अभी आप लोग को प्रयोग करके दिखाता हूँ। आप लोग क्या करिए, कोनो चीज़ में पानी ठंडा ले लीजिए, गर्म कर लीजिए, उसको ठंडा हो जाएगा, थोड़ा थोड़ा भाप निकलेगा, वाष्प निकलेगा। उसको देखिए, ऐसे करके आप लोग को दिखाते हैं। उसको ऐसे रख दीजिए, कोनो चादर गमछी और ना ले लीजिए, कोई भी चीज़ को ले लीजिए, उसको ऐसे ओढ़ लीजिए। उसको और के अंदर में देखिए, आप लोग करके दिखाते हैं। ऐसे सांस लेना है, छोड़ना है, लेना है, छोड़ना है। आप लोग का चुटकी में सर्दी खांसी तुरंत खत्म हो जाएगा। आप लोग को मेरा वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। आप लोग से विनती है, मेरे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन आएगा, घंटे का बटन को दबाना ना भूलें। जय हिंद, जय भारत।